सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मेरा नाम है गाइस, आप लोग देख रहे हो टेक्निकल लखो। तो गाइस आज वापस एक बार सर्वर का वीडियो। तो गाइस लॉबी तो आपने देख ही ली है, देख सकते हो कितनी ओपी लॉबी है, ओपी बोलते हैं। एंड भाई लोग, अगर गाइस आप बहुत सारे लोग यार मेरे को बहुत पूछ रहे हैं कि भाई सर्वर में खेलना है तो खेलो ना, मैं कहाँ मना कर रहा हूँ, बट अभी नहीं खेल सकते हो यार। 10K करवा दो, अगर आप आज 10K करवा दोगे ना, सर्वर रेडी है आपके लिए। कर दो 10K फटाफट से, कोई भी टेंशन के बिना फटाफट से 10K करवा दो यार। तुम लोग मजा आएगा मेरे को और तुमको भी। तुमको तो सर्वर में खेलने को मिलेगा यार, इससे बढ़िया क्या ही बात है। और गाइस आप लोगों को बहुत प्यार दिखा रहे हो और बोल रहे हो कि भाई योर सर्वर इज लाइक बेटर देन हाइपिक्सल। शाउट आउट टू ऑल माय ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। भाई ले लो शाउट आउट सारे के सारे। तो गाइस थैंक यू यार, हाई पिक्सल से बढ़िया लगा यार। मेरा इतना कुछ खास है भी नहीं है अपने सर्वर में यार। बताओ मेरे को क्या है यहाँ पे। एड गाइस सॉरी सर, शॉप ऐड किया, चलो शॉप दिखा दो मैं आपको, फिर स्नो आइलैंड पे लेके जाता हूँ। एंड अगर आपका कोई भी सुझाव है, जो भी शॉप आप ऐड करना चाहो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके बता दो। कि इतनी सारी शॉप में मैं अगर भूल गया कि ये शॉप ऐड कर रही है, बाकी रह गई, तो यार फिर आपको दिक्कत आएगी, क्योंकि लास्ट में फिर आपको सर्वर थोड़ा सा लेट देखने को मिलेगा। इसलिए अभी बता दो नीचे कमेंट में कि भाई साहब ये चाहिए हमको, बता देना। ये है गैस फार्म, तो गैस बता दे रहा अब नीचे कि आपको क्या क्या चाहिए। यहाँ पे तो हमने इतनी चीज़ें ऐड की है, देख सकते हो। वाटर बकेट है, लावा बकेट भी कहीं पे कर देगा, माइनर वाले पे कर देगा लावा बकेट। एंड गाइस फार्म में से निकलते ही जाते हैं फूड में। खाना जरूरी है यार, खाने के बिना जी नहीं पाओगे। और पैसे मेरे को भी कमा रहे, इसलिए गाइस प्राइस है देख सकते हो। गोल्डन एप्पल की प्राइस 500 रख दी रवित्रा नाइट। हो क्यों रखी है? इंस्टार्टेड की 2000 रख दी यार। इंस्टार्टेड की गाइस कुछ 200 दी, और गोल्डन एप्पल की 50 थी। कितना बढ़ा दिया यार, पूरा बढ़ा दिया यार, कतई गलत। फिर गाइस अगर आप जाए यहाँ पे, स्पॉनर का शायद से भी ऐड नहीं किया, मतलब ऐड तो हो चुका बट लवित्रा ने वो किया नहीं है यार। अरे भाई कुछ टूटना मत यार, कुछ भी टूटना। मैं हाथ में स्वॉर्ड ले लेता हूँ, इससे बढ़िया। एंड गाइस यहाँ पे है फ्लावर की शॉप। अगर आपको डेकोरेशन कर रही है तो फ्लावर तो चाहिए ना। फ्लावर वैसे सस्ते रखे, 20-20, 30-30 रुपए का ही रखे हैं। ले सकते हो जितने चाहो उतने, जितनी मर्जी हो ले लो। एंड फिर गाइस यहाँ पे है ओट्स पाउडर, जिसकी भी कबाड़ डालनी बाकी है, मतलब शॉप रेडी, बस कबाड़ इसमें ऐड कर दिए। एंड गाइस फेवरेट है मेरा टूल्स। अगर गाइस आपको सर्वाइव कर रहा है, सारी चीज़ें कर रही है, तो टूल्स तो चाहिए ही चाहिए यार। अब आपके लिए सारे के सारे टूल्स यहाँ पे अवेलेबल है, देख सकते हो। यहाँ पे बो वाले सेक्शन पे जाओगे तो यहाँ पे बो है 500 का, एंड एक एरो है 50 का। आई डोंट थिंक बहुत ज़्यादा हो जाएगा, बट इतना काफ़ी है यार। अब पैसे भी इतने कमाओगे ना, बताओ मेरे को। फिर गैस ज़्यादा है स्वॉर्ड वाले सेक्शन में, तो गैस थोड़ी सी प्राइस मैंने ज़्यादा रखी यार, इसलिए टेंशन मत करो, आपको मिलेंगे ज़्यादा पैसे। एंड गैस गिव में हो गए, इस गेम के अंदर रियल में नहीं हो गया यार, क्या ही सब बंद हो। फिर गैस यहाँ पे देख सकते हो नेथरराइट की है, सेल भी कर सकते हो 800 में। भाई कितनी घटा दी लवित्रा ने। देखो मेरा बैलेंस देखो, आपको अभी तक अगर इतना बैलेंस चाहिए तो ले सकते हो, क्या ही दिक्कत है यार। एंड गाइस चलो वापस से, तो गाइस और शॉप है, टेंशन वाले को बात रही है। यहाँ पे गाइस 2 शॉप की जगह है, तो आप मेरे को बता दो नीचे कि आपको कौन सी 2 शॉप चाहिए। 2 शॉप आपकी मर्जी की, क्या बोलते हो यार। एंड गाइस यहाँ पे है लंबर जैक, इसकी भी कमांड ऐड करनी बाकी है, माइनर की भी बाकी है। एंड गाइस आर्मर की शायद चलो इतना कर दिया, ओके कर दिया है। यहाँ पे गाइस 4 आर्मर अभी देख सकते हो, बट गाइस ये सिर्फ आर्मर रही है। एक और शॉप आएगी जो कि होगा कस्टम आर्मर्स। अगर आपको जल्दी चाहिए तो जल्दी लाइक करो, जल्दी सब्सक्राइब करो, सब कुछ करो। और मेरे को पता है आपको आर्मर चाहिए। और गैस अगर मैं ये लेना चाहूँ तो गैस मेरे को कुछ पड़ेगा पूरा नेथर का आर्मर, कुछ गैस 14,000 का मेरे को ये पड़ेगा नेथराइट का आर्मर। बट अब इसमें इंस्टार्ट भी कर सकते हो, तो इसलिए ये आर्मर आपका ओपी हो जाएगा ना। ओ भाई यहाँ पे भी पड़े थोड़े सारे चेस्ट प्लेट। एंड गाइस फिर आते हैं अब यहाँ पे, और गाइस आयरन का सस्ता रखा और लेदर का रखा ही नहीं यार, क्यों फालतू में उसकी जगह रोके, कोई लेने वाला ही नहीं, आपको वो मिलेगा ही स्टार्टिंग में।
एंड गाइस अगर आप लेने जाओ आयरन का, तो आयरन का सस्ता रखा है, देखो कितना सस्ता है। देखो 1000 एंड 2200 में पूरा आर्मर, और वो है 12,000 का। बट उसकी रेंज अलग है ना भाई। डायमंड का भी थोड़ा सा महंगा, एंड देख सकते हो गोल्ड का बहुत सस्ता है। गोल्ड का ही लेके घूम रहा, चमकोगे पूरे चमकोगे। एंड गाइस द ब्लॉक सारी के सारे सर्वर में, मतलब प्रोजेक्ट एरियाज में भी बहुत कम शॉप है, कुछ 4 से 5 गिनी चुनी है, और इतनी चीज़ें भी नहीं है। बट गाइस मैंने अपने सर्वर में ब्लॉक वाले सेक्शन में जितने भी ब्लॉक मेरे को बढ़िया लगे, अरे जितने भी ब्लॉक है इस सर्वर में सारे के सारे डाल दिए। बट जो ब्लॉक नहीं डाले वो आप क्राफ्ट कर सकते हो, ओके। बट ये देख सकते हो चिल्जल स्टोर ब्रिक भी क्राफ्ट कर सकते हो, बट प्रिजर्व ब्लॉक नहीं कर सकते हो, सैंड नहीं कर सकते हो, रेड सेट्स तो नहीं कर सकते हो, फिर कॉन्क्रीट कर सकते हो। बट गाइस उससे बढ़िया अगर आपके पास पैसा है, पैसा ही पैसा होगा आपके पास, तो आप यहाँ पे आके कुछ भी ले सकते हो। एंड कोट्स के प्राइस थोड़े से ज़्यादा रखे हैं, फिर गाइस थोड़े सारे उसके भी हिसाब से होते हैं ना, रेयर उसकी रेयरिटी इतनी है तो उसके हिसाब से रखे हैं भाई। एंड बहुत सारी शॉप है यहाँ पे। स्पॉनर भी गाइस है, बट सिर्फ उसकी कमांड मैंने आपको पहले ही बताया कि नहीं डाली है। देख सकते हो मैं आपको स्पॉनर भी दिखा देता हूँ, नहीं डाला यार। एंड गाइस अगर आपको इसमें कोई भी ब्लॉक की कमी लग रही है, कोई भी शॉप की कमी लग रही है, नीचे कमेंट और गाइस बहुत सारे लोग बोलते हैं कैन आई हेल्प यू, कैन आई हेल्प यू, तो सालों हेल्प कर रही है तो डिस्कॉर्ड सर्वर ज्वाइन करो, मैं आपसे पर्सनली बात करूँगा, मेरे को भी आपकी हेल्प चाहिए यार। एंड गाइस यहाँ पे है और स्पॉनर की शॉप, जिसमें गाइस कोल स्पॉनर का मेरा रखा है 10 लाख का, 1 लाख है 10 लाख है, मैं 1 लाख का रखा है कोल का स्पॉनर, आयरन का 3 लाख का, गोल्ड का 5 लाख का, लेपिस का 6 लाख का, रेडस्टोन का 7 लाख का, एमरल्ड का 220 लाख का, एंड डायमंड का 16 लाख का। बढ़िया ना। अगर आपको ज़्यादा प्राइस चाहिए तो बता सकते हो नीचे कमेंट में। ये रहा गाइस अपना असली वाला आइलैंड मिनियन के साथ। भाई ओपी आइलैंड है यार, सच्ची बता रहा हूँ, इतना बढ़िया आइलैंड किसी ने नहीं बना होगा। हेलो हेलो बाजी, तेरे लिए डायमंड का ब्लॉक ले भाई तू, एंड यहाँ से उठ जा, थोड़ा उठ भी जा। कितने कबल्सो माइंड के देख रहे हो भाई, ये सच्ची बता रहा हूँ तगड़ी स्पीड वाला है, आपको ऐसी स्पीड वाला कभी भी नहीं मिलेगा मिनियन। अब जगह स्पॉन करते हैं इसको, अरे स्किन चेंज करने के लिए करा, देखो मेरे जैसे स्किन हो गए ना यार। अब बोलो हाई पिक्सल से बढ़िया, हाई पिक्सल में वो क्या ही दूसरे मुंह वाले, आपकी स्किन है वैसे रखो ना, कितना बढ़िया लगेगा पूरा आईलैंड आपकी स्किन जैसे। देखो इससे बोलते हैं ओपी। एंड गाइस ये देख सकते हो आइलैंड है, यहाँ पे मैंने थोड़ी सारी ऊपर चीज़ें रखी थी, अबे भाई मैं इसको फील कर रहा ही भूल गया, ऐसे ही वो डाल दिया। देखो आपको मिलेगी इतनी सारी चीज़ें, गए सिर्फ और सिर्फ मैं भूला हूँ तो वो है लावा बकेट है, आइस बकेट डाल देते हैं। बनाओ इन्फिनिटी वाटर सोर्स है, एंजॉय करो, मेरा क्या ही प्रॉब्लम है यार, आपको करना है वो करो आपके आइलैंड पे। एंड कुछ भी करो या ना करो, सब्सक्राइब कर रहा है यार, दिल से बुरा लगता है अगर आप सब्सक्राइब नहीं करते हो तो, एंड प्लीज़ कर दिया करो सब्सक्राइब। एंड बाय बाय गाइस, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अलविदा, बाय बाय गाइस।